How's the Joes? And that's it. Hello guys, we are here for celebrating our first. Hi guys. अभी हम लोग हैं आपका संबलपुर में हैं। बेसिकली आज 11 इयर्स हो गया मिस्टीवर स्टूडियोज को। दैट्स वाई हम लोग अभी ट्राई कर रहे हैं कि एक राइड कर लें समर सीजन में, बट हो नहीं पा रहा था बहुत दिन से। आज फाइनली हुआ है। तो देवझरण का आज प्लान हुआ था जो नियरली 40 किलोमीटर अवे संबलपुर से। तो अभी हम लोग निकल रहे हैं, अभी संबलपुर में हैं। ये हमारा लवर बॉय सालन वाला है। प्लानिंग चल रहा था 7 बजे निकलने का, पर हमारा वेनम का है, वेनम इसके चक्कर में लेट हो गया। 2 घंटे लेट चल रहा है, बट कोई बात नहीं, मैनेज कर लेंगे। छकियापंथी देखो। इधर देखिए, यहाँ पे दाग अच्छे हैं। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। घड़ी सड़क, घड़ी सड़क, ये है घड़ी सड़क, जिसके लिए ये दाग मिला है। बेसी खुशी लगी।
जो कि बहुत फेमस है। आपका रेडाखोल एंड संबलपुर के बीच में आता है मोस्टली, एंड ये संबलपुर से 30-40 किलोमीटर्स के अराउंड होगा। और अभी हम लोग यहाँ पे सबका स्नैक्स सब खरीद रहे हैं वाटरफॉल के पास कुछ खाने के लिए लाइटली। दिस इज जीतू ढाबा। आपका देवधर वाटरफॉल जो कि 30 किलोमीटर टू 40 किलोमीटर है संबलपुर से। साबुन है भाई, तू नहाए काम को मना कर रहा है। अब हम लोग ट्रेकिंग करके जा रहे हैं मेन वाटरफॉल से 40 to 50 फीट की हाइट के ऊपर। एक 2-3 वाटरफॉल है जो कि और बहुत ही ज्यादा और ब्यूटीफुल है। थकावट दिख रही है ना? हाँ दिख रही है। पिछला बन जा वीडियो शूटिंग चल किसी को रे
तुमच्या काय मोबाईल आहे जी गुराटा हुआ मैं गुरा हाउस द जोस बॉयज हाउस द जोस